परफेक्ट हो और डॉक्टर साहब का बहुत बहुत मिठाई भी लेके आई। आप मिठाई भी लेके आई और मिठाई भी खिलाऊंगी। आप मिठाई लाए? डॉक्टर साहब मिठाई खाई ये मिठाई का डिब्बा हमें दे रही है, हम खुश नसीब में जो हमें मिठाई का डिब्बा मिलता है। अभी बताएंगे, खर्चा मैं बता रहा हूँ।